हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। हैप्पी होली। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं गुंजिया की रेसिपी। तो अब स्टार्ट करते हैं। ये हमारे इंग्रेडिएंट हैं: बूरा, सूजी, 2 कटोरी मैदा, ये है मावा, गोला ग्राइंड किए हुए, और ये है किशमिश। यहाँ पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे। उसके अंदर 1 चमचा घी डालेंगे। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा हमारा, तो हम इसके अंदर सूजी ऐड करेंगे। घी गर्म हो गया है और इसके अंदर सूजी ऐड कर लिया। सूजी को अच्छे से भूनेंगे। जब तक सूजी नहीं बन जाती, इसे कच्ची की सहायता से चलाते रहेंगे ताकि नीचे न लग जाए। देखिए, जब सूजी भून जाएगी तो इसका कलर चेंज होने लगेगा। देखिए, इसका कलर चेंज होने लगा है। जब अच्छी तरह भून जाएगी तो इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तब तक हमें इसे चलाते रहना है। देखिए, चलाते रहेंगे हम इसको, ताकि हमें इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है सूजी का। तो हम इस कढ़ाई को खाली कर लेंगे। अब इसमें मावा गरम करेंगे। आप चाहें तो मावा ग्रेट करके भी गरम कर सकते हैं और ऐसे भी गरम कर सकते हैं। देखिए, हमने इसमें मावा डाल लिया है। आप चाहें तो इस मावे को ग्रेट कर सकते हैं, पहले कद्दूकस कर सकते हैं, उसके बाद आप इसे गरम कर सकते हैं। जब मावा भुनने लगेगा तो इसका कलर चेंज होने लगेगा। हमें इसे अच्छी तरह भूनना है ताकि इसमें कोई गाँठ नहीं रह जाए। देखिए, मावे का कलर चेंज होने लगा धीरे धीरे। धीरे धीरे सारे मावे का कलर चेंज हो जाएगा और जब ये भून के तैयार हो जाएगा, देखिए सारे मावे का कलर चेंज हो गया, भून के पूरी तरह तैयार है। अब हम इसे भुनी हुई सूजी में ऐड कर लेंगे। सारे मावे को अच्छी तरह से भुनी हुई सूजी में मिला लेंगे। मावा ऐड करने के बाद अब हम इसमें बूरा मिलाएंगे। आप चाहें तो पिसी हुई चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, हमने सारी बूरा मिला लिया है। 1 कटोरी हमारी सूजी थी, 1 कटोरी मावा, 1 कटोरी बूरा, 1 कटोरी गोल का ग्रेट किया हुआ, इसे नारियल भी कहते हैं, सूखा नारियल। ये सारी चीज़ हमने मिला ली हैं और किशमिश भी मिला लेंगे। अब हम इसमें किशमिश मिला लेंगे। किशमिश मिलाने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे, सारी चीज़ें इक्वली मिक्स हो जाएं। इसके बाद हमने आटा गूंद के तैयार कर रखा था ये पहले से। ये मैदा है 2 कटोरी। इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। देखिए, हमने लोइयाँ बना ली हैं इसकी। फिर इन्हें बेलेंगे हम चकला बेलन की सहायता से। ये ना ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए ना ज़्यादा छोटी होनी चाहिए। इक्वली मात्रा में इसे बेलना है ताकि ये ना पतली हो। और एक सांचा लेंगे ऐसे और उस पर इस बेली हुई रोटी को रख लेंगे इस तरह। पूरी तरह वो सांचे पे आनी चाहिए। फिर इसके अंदर फिलिंग भर देंगे जो हमने तैयार की है। ऐसे, और फिर इसके किनारे पे इसे बंद करने के लिए हम पानी लगाएंगे थोड़ा सा उंगली की सहायता से। आप चाहें तो ब्रश का यूज़ भी कर सकते हैं इस तरह।
और इसे बंद कर लेंगे अच्छी तरह ताकि ये फटे ना। इस तरह देखिए गुंजिया बन के तैयार हो गई है ये हमारी। ऐसे ही हम और बना लेंगे। पेड़ी बेलेंगे। पेड़ी इक्वली मात्रा में बेली होनी चाहिए। छोटी हो गई तो भी आपकी फिलिंग बाहर आ जाएगी और गुंजिया फट जाएगी। और पतली होगी तो भी, तो ना आप ज़्यादा पतली हो और ना ज़्यादा छोटी हो, मीडियम साइज की होनी चाहिए जैसे हम नॉर्मली रोटी बनाते हैं। ये देखिए इस तरह हम बना के तैयार कर लेंगे। फिलिंग भरेंगे, इसके किनारों पर पानी लगाएंगे। बंद कर देंगे। ऐसे देखिए ये बन के तैयार हो गई है एक और गुंजिया हमारी। इसी तरह हम सारी गुंजिया देखिए हमारी सारी गुंजिया बन के तैयार हो गई है। हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है। हमारी लोहे की कढ़ाई है जिसमें अधिकतर हम पकवाने बनाते हैं। इसमें रिफाइंड डाल दिया है हमने। अभी गुंजिया तलने के लिए डाल दिए। गैस का फ्लेम लो ही हो, क्योंकि अगर आप हाई करेंगे तो ये गुंजिया जल जाएगी और अच्छी तरह से पकेगी। देखिए इसका कलर चेंज होने लगा है 5 मिनट के बाद। हमारी गुंजिया बन के तैयार। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और प्लीज़ कमेंट करें। थैंक यू। हैप्पी होली।